राज एक नटखट लेकिन प्यारा बच्चा था। उसे सोना बहुत पसंद था, इतना कि स्कूल से आते ही वो सीधे अपने तकिए से लिपट जाता। लेकिन एक दिन कुछ अजीब हुआ। जैसे ही राज ने सिर तकिए पर रखा, तकिया अचानक बोल पड़ा, राज, आज फिर से सोने चले आए। मैं भी थक गया हूँ। राज चौंक गया। उसने तकिए को उठाया, हिलाया, लेकिन आवाज फिर आई, थोड़ा मुझे भी आराम करने दो। राज को समझ नहीं आया कि ये सपना है या सच। उसने तकिए से पूछा, तुम बोल कैसे रहे हो? तकिया बोला, तुम रोज मुझ पर लेटते हो, सपने देखते हो, खर्राटे मारते हो, अब मेरी बारी है। राज ने हंसते हुए तकिए को चादर ओढ़ाई और कहा, ठीक है दोस्त, आज तुम सो जाओ। लेकिन जैसे ही तकिया सोया, उसने इतने जोर से खर्राटे मारे कि राज की मम्मी दौड़ती आई। राज, ये आवाज कहाँ से आ रही है? राज मुस्कराया और बोला, मम्मी, आज मेरा तकिया सो रहा है। उस दिन के बाद राज ने तय किया कि वो अपने तकिए को भी आराम देगा और कभी-कभी बिना सोए भी मस्ती करेगा।